डिस्प्ले पे भी साइन मार दीजिएगा मार्कर से, परमानेंट मार्कर से। बोल देना भाई साइन नहीं मिटना चाहिए, साइन मिट गया ना तुझे मिटा दूंगा, आप ऐसे बोल देना सीधा। आज की वीडियो बहुत खास होने वाली है दोस्तों, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपके फ़ोन के साथ कैसे दुकानदार, एक मोबाइल रिपेयर वाला कैसे गेम खेल जाता है। इसे गेम खेलना बोलते हैं मार्केट में। देखिए समझने की कोशिश कीजिएगा। ये मेरे पास एक मज़दूर फ़ोन लेके आया है, इसने किसी दुकान पर दिखाया और इसका मदरबोर्ड चेंज कर दिया। मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए ये मैंने नट खोले हैं और इसका मदरबोर्ड चेंज कर दिया गया है। अच्छा ये चीज़ तो चलो एक प्रॉब्लम होगी, मैं आपको है ना एक सावधानी बरतने के लिए बात करूंगा आज की वीडियो में। आपको क्या क्या सावधानी बरतनी है अपना फ़ोन देते वक्त। इसकी डिस्प्ले टूटी हुई है, इसने किसी दुकान पर दिखाया, ठीक है। अब देखिए इसमें हमें करना क्या होता है, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, स्किप मत करना। आपके ही काम की वीडियो है भाई, ये मेरे काम के नहीं, ये आप ही के काम की वीडियो, और आपके साथ कभी धोखा नहीं होगा अगर आप इन बातों को फॉलो करेंगे तो। ठीक है, कभी भी आपके फ़ोन की डिस्प्ले आप चेंज करने के लिए दें या फिर किसी भी काम के लिए किसी दुकानदार को अपना फ़ोन दें ना, तो देखिए दुकानदार कई बंदे हैं ना, शाने बहुत होते हैं, तेज होते हैं। आपके सामने वो कुछ ड्रामे करके दिखाएंगे। देखिए किस तरीके से, जैसे इसने बंदे ने साइन कर रखा है ना, इधर ये साइन करवा रखा है उससे, उसने इस बंदे से साइन करवा लिया खाली बैटरी पर, ठीक है। अब बैटरी से ज़्यादा कीमत है ना इस मदरबोर्ड की होती है भाई, और ये मदरबोर्ड उसका चेंज कर दिया। ये डिस्प्ले चेंज कराने गया था, उसके बाद इसे बोल दिया कि भाई तेरा फ़ोन ऑन नहीं हो रहा, प्रॉब्लम आ रही है, डिस्प्ले डालने से कोई फ़ायदा नहीं है। बंद करके इसको दे दिया, इसका मदरबोर्ड निकाल लिया और इसमें ख़राब मदरबोर्ड डाल दिया है। अब ये मदरबोर्ड जो है उसने जो निकाला होगा ना इसका, वो उसका आराम से 3-4 हज़ार रुपये में बिक जाएगा, और डिस्प्ले लगाने से उसको क्या मिलते, ज़्यादा ज़्यादा 200-300 रुपये, और मदरबोर्ड चेंज करने के उसको कितने मिल गए, 3 से 4 हज़ार रुपये मिल जाएंगे। तो ये देखिए ये मदरबोर्ड है ना, मैं अभी खोल रहा हूँ आपके सामने, मेरे नट खोलते मेरा दिमाग ख़राब हो गया यार, ऐसे ऐसे इंसान बैठे हैं। अरे भाई तुम कितना, आप बंदे को भी देख लिया करो, कोई मज़दूर है बेचारा, वो उसको वैसे ही टेक की नॉलेज नहीं है। वो कह रहा है भैया देखना फ़ोन ऑन नहीं हो रहा और डिस्प्ले डाल दो इस, मेरे हाथ से तो बस गिरा था, अब गिरने के बाद इसकी जालियाँ उखाड़ने की क्या ज़रूरत पड़ गई थी भाई। तो ये मदरबोर्ड, सिंपल सी बात है, ये मदरबोर्ड उसका नहीं है, ये चेंज करा रखा है, ठीक है। और अगर कुछ बंदे हैं ना दुकानदार शाने भी बनते हैं, जैसे इस पे देखिए कैमरे पे उसने साइन करवा लिया है ना, कैमरे पे भी निशान लगवा लिया, मगर मदरबोर्ड पे नहीं लगवाया भाई साहब उसने, कहीं भी मदरबोर्ड पे साइन नहीं करवाएगा वो। आपको क्या करना है, देखिए पेन से कहाँ कहाँ पे आपको साइन करना है आज मैं आपको बता ही देता हूँ। मोबाइल रिपेयर वालों की थोड़ी बहुत जल जाएगी ये देखकर, क्योंकि उनका थोड़ा सा मैं काम काटूंगा क्या है यार, जब गलत करोगे तो भाई फिर सही बात तो बताने वाला कोई होना चाहिए इंटरनेट पे, है ना। गलत तरीके तो सभी बता रहे हैं कि ऐसे भी कमा सकते हो, ऐसे भी कमा सकते हो, मगर पब्लिक के लिए कौन वीडियो बनाएगा भाई, पब्लिक को कौन बताएगा। अब देखिए आपका भाई बताएगा बिट्टू। अब देखिए ये मदरबोर्ड है ना, आप अपने मदरबोर्ड पर साइन कर दीजिएगा यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पे भी साइन कर दीजिए, और इन कैमरों पर भी अपना निशान लगा देना, या फिर साइन कर देना इस कैमरे पे भी कर देना, फ्रंट वाले पे। अक्सर दुकानदार क्या करते हैं ना, वो आपसे पैसा कमाने की सोचते हैं ज़्यादा, ठीक है। जहाँ उसे 200 रुपये का काम हो रहा होगा ना, वो नहीं करेगा। जहाँ उसे 2,500-3,000 रुपये आराम से बच जाएंगे ना, वो काम कर देगा, और आपको फ़ोन आपका ख़राब वापस दे देगा। आपकी समझ में नहीं आ पाएगा भाई क्या हुआ, आप जब अगली जगह दिखाओगे तो वो भी नहीं कर पाएगा, वो कह देगा भाई बोर्ड ही ख़राब है तेरा। अब यहाँ पे बैक साइड में भी है ना, इन जालियों पे ज़रूर साइन साइन कर दिया करो याद करके, है ना भाई। मदरबोर्ड आपका सेफ हो जाएगा। मदरबोर्ड मोबाइल फ़ोन की मेन चीज़ होती है, ध्यान रखना। ये अगर ख़राब हो गया तो फिर फ़ोन पूरा फ़ोन किसी काम का नहीं है, ये कुछ फ़ोन नहीं है, बैटरी और चार्जिंग बोर्ड रह जाएगा, और कुछ नहीं है इसमें, और बाकी डिस्प्ले है। मेन चीज़ जो होती है ना मदरबोर्ड होती है। मदरबोर्ड पे आप साइन ज़रूर कीजिएगा, इन ये जो लाल लाल चेपियाँ दिख रही है ना, आप इन पे साइन मार दीजिएगा, ठीक है। और बैटरी पर तो साइन मारना ही मारना है आपको। और भी एक जगह बता देता हूँ भाई, एक और जगह चल रखी है पैसे कमाने की। देखिए ये लो, ये अभी आपके सामने ही हटा है, मेरा और दिमाग ख़राब हो गया। अब देखिए आपको एक चीज़ और बता देता हूँ इसमें, ये चार्जिंग बोर्ड है, ठीक है, ये चार्जिंग का पत्ता है ना, ये उसने ख़राब चार्जिंग का पत्ता डाल दिया है, ये देखिए, है ना। ये तार वार लगा रखे हैं, इसमें तार करके जुगाड़ कर रखा है। बोर्ड जो होता है ना, ये भाई साहब कम से कम 50-60 रुपये में मिल जाता है मार्केट में, लोकल वाला, ख़राब वाला, ठीक है। हाँ, ये ओरिजिनल वाला मदरबोर्ड जो आपका होगा आपके फ़ोन का, वो बिक जाएगा कम से कम 300-400 रुपये में, आराम से बिकेगा हंस के। किसी भी दुकान वाले को, दुकान वालों की ना आपस में सेटिंग होती है भाई, एक चीज़ ध्यान रखना, आप कहोगे यार कहाँ बिकेगा,
दुकान वालों की आपस में सेटिंग होती है, दोस्ती होती है, वो एक दूसरे को फ़ोन मिला देता है, फ़ोन वो मेरे पास बोर्ड आया भाई, लेगा। वो उसको ज़रूरत होती है तो वो कहता हाँ भाई दे दे, कितने का देगा भाई, 400 रुपये का, हाँ ठीक है। तो वो बात कर लेता है मदरबोर्ड की भी, कि भाई मेरे पास मदरबोर्ड आ रखा है, मदरबोर्ड चाहिए तो बता। ये ऐसे ऐसे स्कैम चल रहे हैं मार्केट में, ऐसे धांधलेबाजी चल रही है। इन चीज़ों को देख के मेरा भी दिमाग ख़राब होता है यार। अब मैं करूँ तो करूँ क्या इसका? मैं अगर एक चीज़ ठीक करूँ, इसमें 10 चीज़ें ख़राब मिलेंगी। देखिए इसका चार्जिंग बोर्ड भी ख़राब, ये ख़राब डाल रखा है, ये देखो तार वार जोड़ रखे, तार लगा रखे ना, क्योंकि रेडियो थोड़ी था जो तार लगा रखे हैं, इस जंपर से चार्जिंग चला रखी है इसकी। तो ये बोर्ड भी इसका चेंज कर दिया और इसका मदरबोर्ड भी चेंज कर दिया, और बेचारे को इसको दे दिया फ़ोन के फ़ोन ले जा, ठीक नहीं होगा। तो भाई ऐसी धांधलेबाजी आपके साथ ना हो, आप क्या करेंगे, अपना चार्जिंग बोर्ड खुलवाइए उससे भाई, अपने सामने फ़ोन खुलवाइए। मैंने कई वीडियोस में बताया भी आपको, कभी भी है ना अपने सामने फ़ोन खुलवाया करो, और उसको बोलो कि भाई नीचे की डब्बी खोल दे और ऊपर का कवर खोल दे, ये वाला है ना। देखिए ये हर फ़ोन का खुलता है भाई, चिंता मत करना, हर फ़ोन का खुलता है ऐसे। ये ऊपर का कवर हटाने के बाद मदरबोर्ड पे साइन करना है, बैटरी पे साइन करना है, उसके बाद चार्जिंग बोर्ड पे भी साइन कर देना याद करके। और इसके बाद एक चीज़ और होती है दोस्तों, जो महंगी आती है, 300-400 रुपये का पड़ जाता है वो। देखिए मैं बताता हूँ क्या चीज़। एक तो देखिए इसके नीचे जो पन्नी होती है ना, पन्नी भी हटा रखी है बंदे ने, है ना। मतलब गरीब था, ना समझ बंदा था, तो कर लो उसके साथ धोखाधड़ी। ऐसे ऐसे इंसान है यार, पैसा जल्दी कमा कमा के भाई साहब इन लोगों ने बिल्डिंगें तान दी हैं ऐसे काम कर करके। और देखिए ये होता है मेन बोर्ड का पत्ता, ठीक है, ये भी आता है भाई 200-300 रुपये का, ओरिजिनल की कीमत होती है इसकी, इस पत्ते की। बोर्ड की जो सप्लाई पहुंचाता है ना, ये पत्ता ही पहुंचाता है, ठीक है। इसे बोर्ड फ्लेक्स केबल बोलते हैं, या इसे बोर्ड का पत्ता बोल लो, कुछ भी बोल लो यार। फिलहाल तो इन पे है ना, आप याद करके साइन कर दीजिए करो भाई। कभी कभी देखिए क्या होता है कि बहुत से बंदे हैं ना, भरोसे में दे देते हैं फ़ोन ठीक करने के लिए, कि भाई हमें क्या पता है यार तुम क्या काम करते हो भाई, हम तो भरोसा करके दे देते हैं। भाई भरोसा मत करना आज के टाइम पे किसी का भी, ये सच्ची बता रहा हूँ, मजाक नहीं कर रहा मैं। जो जिस पे ज़्यादा भरोसा करोगे ना, वो सबसे ज़्यादा भरोसा तोड़ेगा भाई, ध्यान रखना इस चीज़ का। टेढ़ी मेढ़ी कील छोड़ देते हैं लोग, सीधी कीलों को ठोक देते हैं, है ना। ऐसे ही होता है ना। तो मदरबोर्ड पे, पत्ते पे, इस वाले पत्ते पे और इस बोर्ड पे, ठीक है, चार्जिंग के बोर्ड पे, इस पे, इन पे साइन मार दिया करो, मार्कर मांग लो उससे। उसके पास होता है यार, दुकान वाले के पास होता है मार्कर, उसी से मांग लेना भाई, मार्कर दे दे मुझे, साइन करने हैं कहीं कहीं। उसके बाद उसके हाथ पैर फूल जाएंगे भाई साहब, जो काम होगा ना वही काम करके देगा आपको, और जेन्युइन जितने पैसों में आपने बात करी है उतने ही पैसों में। वरना देखिए अक्सर आजकल एक ड्रामा और चलता है कि भाई इसमें ना खर्चा ज़्यादा आएगा। आप जब मान लो आपको एक बार आप दुकान पे चले गए, आपको वो पैसे बता देगा, उसके बाद फिर से आप दोबारा जाओगे ना, वो कहेगा यार ये ठीक नहीं हो पा रहा, इसमें और ज़्यादा खर्चा लगेगा, है ना। ऐसे चल रहा है ना आजकल, ये भाई ज़्यादातर चल रहा है आजकल दुकानों पे। ड्रामे करते हैं लोग बात, एक छोटा सा काम करने के बाद है ना, फिर बाद में उसका खर्चा बढ़ा देते हैं कि भाई 500 रुपये और लगेंगे इसमें, खामा ही खा के भाई। कोई काम नहीं होता उसका, 500 रुपये कोई वो तब पहाड़ नहीं तोड़ेगा उसमें। वो सिर्फ पैसे आपके दिमाग में डालेगा कि भाई इसमें खर्चा लगेगा। अब आप घबरा जाओगे, आप कहोगे यार खुला तो पड़ा है फ़ोन, मैं कर भी क्या सकता हूँ, ख़राब लेके करूँ क्या, इसे ठीक ही करवा लूँ, तो आप 500 रुपये और दे देते हो। तो ऐसे बेवकूफ़ ना बनना हो तो दोस्तों वीडियो को देखते रहिएगा, और अब वीडियो पसंद आई हो ना तो मुझे सब्सक्राइब करके बताइएगा कि आपको वीडियो पसंद आई है, और लाइक भी करना याद करके, और शेयर कर देना जितना हो सके। और अगर आपकी डिस्प्ले ठीक है, मान लीजिए साउंड वगैरह के लिए फ़ोन को दिखा रहे हैं, तो आपकी डिस्प्ले ठीक होगी उस टाइम पे, तो आप डिस्प्ले पे भी साइन मार दीजिएगा मार्कर से, परमानेंट मार्कर से। बोल देना भाई साइन नहीं मिटना चाहिए, साइन मिट गया ना तुझे मिटा दूंगा, आप ऐसे बोल देना सीधा। वीडियो कैसे लगी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना, आपके साथ कभी ऐसा धोखाधड़ी हुई हो तो मुझे ज़रूर बताना, ताकि और लोगों को भी पता चले। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।